तो जैसे ही मैं ड्यूटी से घर आता हूँ, ये मेरे को देख के बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। फिर ये थोड़ी देर बाद मेरे पास आके लेट जाता है, क्योंकि इसको ऐसा लेटना बहुत ज़्यादा पसंद है। फिर मैं इससे हैंडशेक करके मैं निकल जाता हूँ बाहर मैगी खाने। तो शाम को आके फिर मैं इन पपी से मिलने चले जाता हूँ। ये भी मेरे घर के पास में रहते हैं और मैं इनको खाना डालने जाता हूँ। फिर घर पे आता हूँ तो इस टपी को घुमाने ले जाता हूँ, तो ये कहीं भाग जाता है। फिर मैं एक दुकान से बिस्कुट का पैकेट लेता हूँ। फिर ये देखो कितना सीधा बनना होता है, कितनी प्यार से चल रहा है। तो घर पे आके मैं ये सब मम्मी को बताता हूँ, ये कहीं टपी भाग जाता है तो मम्मी इसका बिस्कुट छीन लेती हैं। ऐसे ही मिनी ब्लॉग के लिए सब्सक्राइब।